हाय दोस्तों, एमिको वर्कशॉप हैदराबाद, एमिको अब्दुल अलीम। ये है मर्सिडीज C220। इसके ब्रेक पैड्स चले गए, तो इसलिए ब्रेक पैड्स जाने की वजह से नॉइस आ रही थी पीछे। ब्रेक पैड रिप्लेसमेंट कर रहे हैं। ये देखिए ब्रेक पैड थिकनेस पूरा कम हो गया। तो इसके ऑलरेडी 4 व्हील हब के ब्रेक पैड्स मैं ऑर्डर करके मंगा लियो। ये रहे सामने की और पीछे की ब्रेक पैड्स। ये है पार्ट्स। ये रियर और फ्रंट दोनों साइड के हैं। तो कंप्लीट ब्रेक पैड किस तरीके से चेंज करना, और ये टाइम से पहले चेंज कराना सर, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या आ जाता है, ब्रेक पैड पूरा वॉइस होने तक यूज़ करें तो ब्रेक डिस्क मार्क आ जाती है। इसलिए यू हैव टू चेक, देख लेना कि 25,000 25,000 किलोमीटर पे या 20,000 किलोमीटर से पहले 15,000 पे 10,000 पे ब्रेक पैड चेक कराना, नहीं तो वरना इस तरीके से डिस्क मार्क आ जाती। डिस्क मार्क आई तो रिप्लेसमेंट करना। इसको उतना नहीं कट हुआ, फिर भी थोड़ा सा पैड है, इसको मेटल टच नहीं हुआ, अभी टच नहीं हुआ। एनीवे, इसको ब्रेक पैड चेंज करके बताऊँगा मैं किस तरीके से चेंज करते ब्रेक पैड। ओके, ये ब्रेक पैड जो है